child we comfort ये सी कृष्ण नाम लो मैं अंदर के ना वंदना लो इस मसी का मधुर नाम में आप सबको धन्यवाद आइए मेरा साथियों कैसे हो आपको कुछ परिवार में कुछ कष्ट संकट हो बिल्कुल डरने का नहीं हम आपके लिए प्रार्थना करने के लिए हमारा टीम बच्चों लोग हमारे पास चिल्ड्रन प्लेटर है उसमें आधी रात तीन बजे हम लोग आपके लिए प्रार्थना करेंगे हर शाम को भी प्रार्थना करेंगे अगर आपको बच्चा चाहिए कुछ संकट हो आपको परिवार में कुछ दुख हो कुछ बीमारी है शैतान का सपना है सबसे छुटकारा मिलने के लिए आज अच्छा मौका है आइए आज बाइबिल में एक अच्छी बातें हम लोग सुनाती हैं। पहला कुरिंदो नौ हजार सोलह वचन में यदि मैं सुसमाचार सुनाम तो मेरे लिए कुछ गमंड की बात नहीं क्योंकि यह तो मेरे लिए अवश्य है यदि मैं सुस ना सुनाम तो मुझ पर हाय पौल ने कहती है कोरिंदियों के संगों से उधर का लोग अगर हम सुसमाचार नहीं प्रचार नहीं प्रयटन नहीं करेगा तो मुझे बहुत भारी पड़ेगा कष्ट होगा दुख होगा अभी यीशु मसीह आने वाला है आसमान से अभी हम बादल से जाकर और यशु मसीह के साथ में बीच आकाश में जाना पड़ेगा सारे जगत में जितना क्रिश्चियंस है अभी मसीह का आने के लिए उसका निकट के लिए सभी इंतजार में लेकिन सभी सोचती है हम मंदिर में गवाही दे दिया संदेश दे दिया और घर में गया खाया पिया सोया बस इससे हम स्वर्ग तक पहुंचेंगे बिल्कुल नहीं सच कहती है बाइबल क्या कहती है आप तैयार होने के लिए आपको ठीक से तैयार करने के लिए पवित्र आत्मा शक्ति तुम्हारा दिल में तुम्हारा शरीर में किस तरह पहुंचती है आज जानो पिछा जरा बाइबल में ऐसे बातें लिखे है एक बार कोई भी हो आप पास्टर हो आग, अगर आप विश्वास हो तो सोचिए पहले बात क्या है जो आप मंदिर में गवाही दिया ना संदेश दिया ना जो संदेश आपने दिया उस संदेश को किताब में लिखना पेरु का वर्णन में दूसरा जय पैतालीस वचन में लिखा है वो लोग पास जितना जमा है चंदा वो बांट लिया पहले सुसमाचार प्रचारन किया मंदिर में भी प्रचार नहीं किया उसी बात को लिख कर रख लिया वो अपना गवाई को भी लिख लिया उसका पैसा को भी बांट लिया उसका बाद प्रार्थना करने में पवित्र आत्मा शक्ति से भर गया था जब पतरस ने जिसको भी ऊपर बदन में हाथ रखने से चंगाई हो गया क्यों पॉल भी ऐसे योहाना भी ऐसे थॉमस भी ऐसे क्यों फिलिप भी ऐसे जैसे कि अपना हाथ रखने से क्यों चंगे हो गया वो अपना हाथों से पैसा बांटा था अपना हाथों से जो समाचार प्रचार किया ना उस समाचार को लिख कर रख लिया था ये जानना बहुत जरूरी है अभी सारे जगत में लोग क्रिश्चियन लोग मेरे साथियों भाई बहनों आप सोचो आपका गवाही कभी लिख कर रखा था नहीं आप पेलोवा जो आप मंदिर में संदेश को बताया प्रचारन किया लेकिन आप घर में लौटने के बाद लिख कर रखा था आपने नहीं तो आप हुआ। मतलब आप स्वर्ग तक जाने का अवश्य नहीं है क्यों नहीं बाइबल में है लिखा है क्या लिखा है बारह शिष्यों ने एक बार बहुत था बहुत उदास्ता इसम मसीह मरकर तीसरे दिन में जीवित होकर उठ गया था बारह शिष्यों को और 500 सौ से ज्यादा लोगों को मिल चुका है में में उसका बाद पूरा संग है ना एकदम उदास बैठा खामोश बैठा था एक छोकरा था एक नन्ना मन्ना बच्चा जैसा है उसका नाम है मार्कुस मार्कुस ने पथरस के पास आके कहने लगे भाई साहब आपको धन्यवाद पत्रस अब शंकर नायक अब बड़े पादर हो आप उदयस क्यों आप तो साढ़े तीन साल यीशु मसीह के साथ चलते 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 कहा यीशु बैठा उस जगह पे आप भी बैठा था जिस जगह पे यीशु मसीह खा रहा था आप भी खाया जिस समय में यीशु मसीह साढ़े तीन साल संदेश दिया था आप पैसा एकदम सामने खड़ा होता नहीं तो उसका पीछे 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 करता था पहाड़ को ऊपर ये और मोजेस भी आने के समय में और रूपांतर कोण में पहाड़ के ऊपर इस मसीह के साथ में आप एलिया और मोजेस को भी देखा था हाँ पत्र से बोला हाँ हाँ मैंने देखा था मैंने बहुत कुछ देखा था तो फिर क्या हुआ अरे भाई साहब तो सोलह साल के मारकुस ने हंसना लगे वो हिस्ट्री में लिखा हुआ ये बात मार्कुस ने कहने लगे यीशु मसीह के साथ में आप जो किया बताओ मैं लिखूंगा सारी दुनिया वाला देखते ही, देखते ही इस मसीह का प्रार्थना करेगा क्यों ईसु मसीह जीवित होके उठकर स्वर्ग तक पिताजी के पास जाके बैठ लिया था जब भी जेरूसलेम में यीशु मसीह का साथ जितना लोग पीछे किया ना सभी उदास हो गया खामोश हो गया रोना शुरुआत किया क्या करने को कुछ दिन पता नहीं वो लोग को ये सब बाइबल में नहीं है तो मार्कस ने पत्रस को इलाया बताओ मैं लिखूंगा करके पेन लिया था मार्कुस पहला जे पंद्रह वचन देखो इस मसीह सारी दुनिया वालों को सुषमाचार प्रकट किया लिखा है अरे बाइबल में पहले बार पहले ग्रंथ लिखा कौन है मालूम है एक छोकरा ने मार्कुस ने उसके बाद पत्रस लिखा और लुक भी लिखा था और जाम योहाना भी लिखा था लेकिन जगत में पहले लिखा था न्यू टेस्टमेंट कौन था मालूम है मार, मार्कुस ने आपको पता है मार्कुस जब लिखना शुरुआत किया ना उसमें है सुसमाचार इसलिए पौल भी यही कहती है अगर सुसमाचार मैं नए प्रकटन करने से मुझे भारी पड़ेगा नष्ट होगा कष्ट होगा हम स्वर्ग तक भी नहीं पहुंच सकता हूं। अभी सभी चर्च में गया पर बड़े बड़े स्टेज में खड़ा हुआ हजारों के सामने सुसमाचार किया बस हो गया नहीं और भी नहीं और भी करना पड़ेगा मंदिर में समाचार किया नहीं और भी करना पड़ेगा और कहीं करना पड़ेगा जो आपने बताया सुनवाया सभी एक किताब में लिखो रात को सोने से पहले एक घंटा काम करो सारे दुनिया वालों को मैं कहता हूं आप सोचो भाई साहब पहले परिंदों के वर्णन में कोर्स सोया था रात भर जो दिन में प्रकट किया था लिखा था लिख कर रखा था और उसके बाद में घुटने में प्रार्थना किया था फिर शक्ति से भर लिया वो लगो शक्ति किस वजह से भरती है पता है आपको पवित्र आत्मा का शक्ति किस इस में इसमें अगर लिखने से तुम्हारा हाथ तुम्हारा मन शरीर शक्ति से भर जाएंगे आज का लिखने वाला बात कम है बहुत कम है इसीलिए शक्ति नहीं खाली बेले बातें कर लेती है बोलते हैं हम बड़ा हो, कहीं को बड़ा सावक हो गए आपका गवाही नहीं लिखा था आपने इतना बार जितना जितना संदेश दिया था आपका उम्र साठ से सत्तर अस्सी हो गया आपका उम्र आपने बीस साल से बाइबल पकड़ा था ऐसा आज तक आप अपना गवाही नहीं लिखा था आप क्रिश्चियंस नहीं है क्यों क्योंकि क्यों मैं बता रहा हूं पहले शताब्द में सिक्सटी फाइव में सिक्सटी फाइव पैसाठ नहीं तो सिक्सटी थ्री में थॉमस ने पंजाब में आया था पंजाब में एक गांव था उसका नाम है तक्षशिला तक्षशिला में कौन था राजा था उनका नाम है कंडप्पा वो ग्रीक राजा था उनका पास तामस आके सुसमाचार यीशु के लिए बताया अरे हाँ वो तो लिखा गया धर्मशास्त्र में वो तो सभी लोग वहां पर पंडित लोग था ब्राह्मण लोग था पंडित लोग भी है सभी सब ग्रंथ को पहचान लिया अरे यीशु मसीह जगत पे आ गया हाँ आ गया अरे रुकमे में जो था वो बनकर आ गया आ गया थॉमस ने कहने लगे गया करके मैं उनका शिष्य हूं अभी पंजाब में मैं आया हूं जब राजा ने कंडप्पा ने विश्वास किया उनका खानदान का लोग उसका बीबी उनका बच्चे उनका राजमहल में जितना लोग है पंडित लोग हैं ब्राह्मण लोग हैं, सभी बाप में लिया वो पाँच सौ सौ कुछ होगा मुझे याद नहीं लेकिन पहले जमाने में इतना लोग वापस लिया क्यों किसने राजा को सुसमाचार प्रकट किया और ब्राह्मण लोगों पंडित लोगों को किसने सुसमाचार प्रकट किया था थॉमस ने अरे केरला नहीं है वो सब झूठे बात है केरला बाद में फर्स्ट वन पंजाब राष्ट्र में अगर आप ग्रंथ में एक बार अकबर में जाके देख लो पहचान करवा लो किसी को भी बताओ एस एस बाबू ने कह दिया ये सच है सच है हिस्ट्री में है आज तक बड़े बड़े मुजी में पंजाब में भी थॉमस का हिस्ट्री असली हिस्ट्री वहां पर है चालीस साल पहले मैं बच्चा था चालीस साल पहले बच्चा था मैं आठ साल की उम्र थी मेरी जब मैं अपना गवाही लिख लिया मैंने अच्छा अच्छा गाना लिख लिया मैंने यीशु मसीह के लिए अच्छा अच्छा संदेश मैंने लिखा था कविता आठ दस साल उम्र में जब मैंने बहुत बड़े बड़े शाहक था ये सन्ना है आर्य मूर्ति है बड़े बड़े शाव वो नौजवान था जब बोले मैं, छोटा सा नन्ना सब मुन्ना सब बच्चा था मैंने लेकिन मैं अपना गवाही लिखा था सुसमाचार आज सारी दुनिया में मौजूद है मेरा गवाई और तेलुगु में हिंदी में और अंग्रेजी में भी है पहचानो जरा भाई साहब मुझे पहचानो इसमें लिखा है पहले सोलह में अगर मैं सुसमाचार प्रकट नहीं करेगा तो मुझे बहुत बारी पड़ेगा मैं स्वर्ग तक नहीं पहुंच सकता हूं मुझे कष्ट होगा इसलिए मैं कहता हूं आज इसी इस को मानो अरे राजा मान लिया खंडपन है अरे ब्राह्मण लोग मान लिया वो लोग शास्त्र ले शास्त्र पढ़ने में बहुत है तेज है दिमाग वाला है राजा लोग दिमाग दिमाग लोग है पंडित लोग ब्राह्मण लोग बहुत दिमाग लोग है चुपचाप से नहीं मानेगा सच्चाई क्या है पहचाने वो लोग पहले सच्चाई क्या है पहचाने वाला पंडित लोग है ब्राह्मण लोग है उसे शास्त्री भी कहती है ऐसे लोग खंडपर राजा का सब वापिस पहले शताब्दी में अभी आज सभी कहती है अभी उन्नीस बीस तक पहुंच गया हम लोग दो हजार साल गुजर गए अभी अभी कहती है मसीह परमेश्वर नहीं है अरे आप दिमाग वाले हैं राजा दिमाग वाला है पंडित पंडित लोग वाले वाला है कौन है पंडित लोग वाले वाला है ब्राह्मण लोग दिमा, वाला है और परमेश्वर से बहुत भक्त रहती है वो लोग में पुजारी लोग में बहुत दिमाग होती है सच क्या है पहचानते हैं वो लोग राजा भी सच के पहचानते हैं वो लोग दिमाग से बढ़कर अपना दिमाग नहीं है अपना दिमाग राजा से शास्त्र लोग से पंडित लोग से ब्राह्मण से बहुत पानी कम चाहिए हम हम बहुत कम है। फिर भी मसीह मुझे है आपका तक मैंने पहुंच गया आज मसीह को मानो बीमारी से चुटकार मिलेगा आपको बच्चा चाहिए बच्चा मिलेंगे आपको दिल में कोई भी बात है मुझे मैसेज कीजिए हम आपसे बात करेंगे हर दुख से हर से, हर पापों से छुटकारा मिलेंगे आपको पाप से छुटकारा देने वाला यीशु मसीह है इसमें लिखा है एक ऐसा बात यशहु 58 आठ वचन तब तेरा प्रकाश पौ पटने के को समान चमकेगा और तू शीघ्र चंगा हो जाएगा तेरा धर्म तेरे आगे आगे चलेगा यहोवा का तेज तेरे पीछे रक्षा करते चलेगा अरे क्या लिखा है परमेश्वर का बात है तुम्हारा आगे पीछे तेज रहेगा कभी तुम अपना पाप को क्षमा मांगने से तुम अपना दंड दाल को बांट दो गरीबों को बांट दे पहले पेरिंतों का वर्णन दो अजय पैतालीस वचन में लिखा है हर शवक हर पैसा बांट दिया और जो प्रकट किया उसे लिख के रखा था उसी इसीलिए वो लोग अभी यीशु मसीह का आवाज सुनने के लिए वो लोग कब्रस्तान में तैयार है वो अपने जान को भी कुर्बान कर लिया आज आपने अपना गवाही लिखा था नहीं लिखा आप तैयार नहीं हैं जो आपने प्रकट किया ना यीशु मसीह के लिए वो लिखा है नहीं लिखा है तो तुम तैयार नहीं है और भी बहुत कुछ बहुत कुछ आपको सीखना होगा मुझसे सीखना होगा आपको मैं बचपन में परमेश्वर मुझे कहा तुम अपना गवाही लिखो लिखा था संदेश को लिखो लिखा था कितना बच्चा था मेरा उम्र कितना था दस साल नाइनटीन एटी वन जब भी मैंने लिखा था जब भी मैं राइटर था बचपन में मुंबई पहुंच गया था सारे हिंदुस्तान पहुंच गया था मैंने भाई बहनों एक बार आप सोचो एक बच्चा था मैंने बचपन में राइटर परमेश्वर ने बनाया यीशु मसीह का कृपा से मेरा माँ बाप नहीं मुझे माँ को नहीं पता नहीं बाप नहीं मुझे मुझे पढ़वाए मुझे पढ़ने के लिए स्कूल में भी नहीं डाला मुझे अरे भाई साहब मैं पढ़ता हूं करके मैं स्कूल में गए ना मेरे को लात मारा था मैं अनाथ हूं एक खाने का पीने का रहने का बंदोबस्त नहीं एक पैसा नहीं था बहुत साल भूखा तो मैंने फिर भी आपका सामने खड़ा होने के लिए परमेश्वर ईश्वर ने कृपा किया आपका तो मां है पिताजी है बड़ा है दंॉलत है बड़ा मंदिर है बड़े महल है सब कुछ है फिर भी बदनसीब क्या है पता आप अपना गवाही नहीं लिखा था आज तक आप एक गाना भी नहीं लिखा और आप प्रकट किया था वो संदेश को भी नहीं लिखा पहचान अपना आपको अभी भी लिखो मदुरश् लो मारकू जपिन माटा मारकू सु पेत्र जपिन तु ఫస్ట్ రైటర్ మార్కు తర్వాత పేతురు పేతురు చెప్పడం మార్కు రాయడం తర్వాత మత్తి తర్వాత లోక తర్వాత యోహాను ఆ తర్వాత పౌల్ గారు వీళ్ళందరూ రైటర్స్ తర్వాత వచ్చారు అంటే ఒక యవ్వనస్సుడు ఒక యువకుడు ఒక బాలుడు చెప్పిన రాసిన మాట అంటే పేతురు చెప్పడం రాశాడు ఫస్ట్ రైటర్ కొత్త నిబంధన మార్కు మొదటి శతాబ్దంలో పంజాబ్ రాష్ట్రంలో స్వాత్ ప్రకటించింది తోమ పంజాబ్లో తక్షల ప్రదేశంలో సువార్త చెప్పినప్పుడు బ్రాహ్మణ్సు ఆర్యలు పండితులు శాస్త్రులు కండప్ప రాజు వాళ్ళ కుటుంబం ఆరు ఏడు వందల మంది బాప్యం పొందారు మొదటి శతాబ్దం అరవై మూడు అరవై ఐదులో మొదటి శతాబ్దంలో రక్షణ పొందారు సువార్త అలాగొచ్చింది ఈ ప్రపంచానికి ఇండియాకు అలాగొచ్చింది కేరళ నుంచి రాలేదు సువార్త పంజాబ్ నుంచి వచ్చింది తర్వాత కేరళకు వచ్చింది తర్వాత భర్తలోమే బొంబాయి ఇచ్చాడు నేను బొంబాయిలో కళ్యాణ్లో ఉన్నాను నేను చానల్ కళ్యాణ్లో ఉన్నాను నేను నేను రియల్గా బొంబాయి అంత సువార్ చేశాను కళ్యాణ్ తోమగారు వెళ్ళారని నేను పరిశ్రమ చేశాను కేరళ వచ్చాను మౌంట్ మేరీ రోడ్లో సమాధిని చూశాను నేను సమాధి దగ్గరికి వెళ్ళి మోకరించాను నేను తోమగారి సమాధి దగ్గర ది రియల్టీ సువార్త్ అంటే అది పదేళ్ళు ప్రాయలో ఇండియా చుట్టబెట్టాను సువార్ చేశాను నేను తల్లి లేదు తండ్రి లేడు అన్నీ లేడు చదువు లేదు డబ్బు లేదు తినడానికి పుట్టు లేదు నేను వర్క్ చేశాను ఆలోచించాలి మీకు డబ్బు ఉంది చదువు ఉంది అన్నీ ఉన్నాయి ఏం చేశారు మీరు మీ సాక్షి రాశారా రాయలేదు పోనీ వాక్యం రాశారా రాయలేదు నేను తెలుగు హిందీ ఇంగ్లీష్లో మూడు బుక్స్ ఇండియాలో పెట్టాను కావాలంటే నాకు అడ్రస్ పంపు నేను పంపిను తను పార్సల్లో ఫ్రీగా నువ్వు బుక్ షాప్లోకి వెళ్తా కొనుక్కోవాలి వంద నూట యాభై ఇంత సేవ చేశారు ఇంతగా దేవుడు దీవించాడు నేను ఆరు చిత్రాలు తీశాను ఆరు మూవీలు తీశాను తెలుగు హిందీ ఇంగ్లీష్లో ఎన్నో బుక్స్ రాశాను ఒకటి రెండు కాదు ఎన్నో రాశాను ఎంత గొప్ప కృప ఆ ఆకు డౌట్ కథ లిఖిజే మేము ఆఫీ ప్రార్థన కన్నా చాతాం పరమేశ్వర్ ఆ స్తి ప్రశంస కతాం ఏ సందేశ్ ఇన్ సబ్మే రక్కలిజి ఆశిచీజే ఇసు మసిక నాంసే మాన్ ప్రభావి కూడా బిడ్డలందరూ దీవించండి నాయన సువార్తెలుగా మార్చండి ఎండలో స్వార్త ప్రకటించే భాగ్యం వర్షంలో స్వార్థ ప్రకటించే భాగ్యం వీరికి అనుగ్రహించండి నన్ను ఎలాగైతే వర్షంలో వాడుకున్నారో ఎండలో వాడుకున్నారో చలో వాడుకున్నారో అన్ని కాలాల్లో నన్ను వాడుకున్నావు తండ్రి బాలుడిగా ఉన్నాను పదేళ్ళు ప్రాయంలో నన్ను వాడుకున్నావు ఇప్పుడు దాకా వాడుకుంటున్నాం నన్ను రైటర్గా చేశావు ఆశీర్వదించావు నా ఆరోగ్యాన్ని దీవించావు నన్ను రైట్గా మార్చా ఇక్కడ వాళ్ళు కూడా తమ సాక్ష్యాన్ని ప్రకటించే వాక్యాన్ని రాసుకునేటట్లు ప్రతి బిడ్డను పరిశుధాత్మతో అభిషేకించండి ఈ వాక్యం అందులో పాలించండి ఏ స్నామలో ప్రార్థు నాని తండ్రి అందు हम मिले के पर देखेगा सारे जहां देखेगा सारे जहां नीले आसमां के पार जाये फेराई माँ के पार जाएंगे मेरा पर हम मिलेंगे बादलों पर देखेगा सारे जहां देखेगा सारे जगह नीले आसमां के पार जाएंगे मेरा a hey, hey. యాత్రలు నా జీవన యాత్రలు నీ వెళ్ళే త్రోవలు నా కంటే ముందుగా నీ వెళ్ళే త్రోవలు నా కంటే ముందుగా నా తోడుగా నా నీడగా నా తోడుగా నా